वेरी गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर विक्रांत सुधाकर पड़ेकर। आई एम वर्किंग एज असिस्टेंट प्रोफेसर इन गोखले एजुकेशन सोसाइटीज आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस कॉलेज जवाहर पालघर। वेलकम इन द लेक्चर सीरीज ऑन द टॉपिक गैसियस स्टेट। सो दिस इज अ फोर्थ सेशन वी आर डूइंग ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक। सो टिल नाउ वी हैव अंडरस्टूड द डिफरेंट गैसेस लॉज विच कैन बी यूटिलाइज इन ऑर्डर टू स्टडी द डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज बेस्ड अपॉन देयर different parameters such as pressure, volume, temperature. So in that we have seen Boyle's law, then Charge law and Avogadro's law. Then we have also seen the concept of ideal gas and real gas. So in this particular case we have also seen that this gases show the deviation from the ideal behavior. Ideal gas kya kisko bol sakte hai ki jo gas which obeys kinetic theory of gases, and also we can say it also obeys all the ideal gas laws. But we have also seen these gas laws are only obeyed at particular values of temperature and pressure. Basically increased pressure or lower temperature pe we have found out there is a deviation. So this particular concept we will see in this particular case, and also we have seen the Van der Waals equation which is associated with this particular equation. The first we will see what is a thing which is violating or deviating Boyle's law. Boyle's law basically kya hai ki as we know that gas laws are completely obeyed by ideal gases at all temperature and pressure. See, so this is a thing, gas law jo hai wo all temperature or pressure condition pe obey hone chahiye. Then we can only see that particular gas as an ideal one. But the many of the gases show deviation. मतलब क्या? वो gas law obey नहीं करते, उसको follow नहीं करते. So this is a thing we have to remember. So this deviation from ideal behavior we observe for the real gases from the gas law. जो gases law obey नहीं करते हम लोग उनको क्या बोलते हैं? Real gases. So this is a thing we have to consider. So first of all, what we see, what is Boyle's law? Boyle's law we already studied ki at constant temperature for a given amount of a gas the volume of gas varies inversely as the pressure, means volume is inversely proportional to 1 by p. So if we remove the proportionality sign, then we come to know that this is a pv is equal to constant. So product of pressure into volume will be the constant term. So but it has been observed that gas show deviation. ये जो derivation है उसको follow नहीं करते most of the gases. Suppose if we see this particular diagram, then this is a diagram which is being plotted PV against the pressure. यहाँ पे pressure बढ़ता है, यहाँ पे PV की वैल्यू बढ़ती है. यहाँ पे आप लोग एक डॉटेड लाइन देखेंगे. सो दिस डॉटेड लाइन मीन्स व्हाट? एट वर्टिकुलर वैल्यू ऑफ PV रिमेंस कांस्टेंट इवन दो द प्रेशर इज इंक्रीजिंग. अगर प्रेशर भी बढ़ता जाता है सो दिस पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ PV बिकम्स कांस्टेंट. सो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि PV इज इक्वल टू कांस्टेंट. सो PV इज इक्वल टू कांस्टेंट फॉर ऑल द वैल्यूज ऑफ प्रेशर. बराबर. सो दिस इज अ व्हाट वी कैन से आइडियल गैसेस. जो आइडियल गैसेस हैं वो ये प्लॉट फॉलो करेंगे कि उनका जो पीवी टर्म है दैट विल रिमेन कांस्टेंट टुवर्ड द चेंज इन द प्रेशर. बट इफ यू सी द गैसेस लाइक नाइट्रोजन, मीथेन, हाइड्रोजन, हेलियम, दे आर नॉट फॉलोइंग दिस पर्टिकुलर लाइन. वो लाइन के साथ वो मैच नहीं कर रहे. हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे, जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है वैसे वैसे पीवी की वैल्यू डिक्रीज होती है, और फिर इंक्रीज होती है, फिर इंक्रीज होती है, फिर बढ़ती जाती है. फिर सभी गैस लॉस के बारे में हम लोग बोल सकते हैं. सो दिस इज बीइंग कॉल्ड एज अ डेविएशन. यहाँ पे बॉयज लॉ ओबे नहीं हो पा रहा है बिकॉज द प्लॉट ऑफ पीवी वर्सेस पी इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन. ओके, एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. सो इफ यू सी this plot is completely different. So why this is a deviation? So it has been observed that the product of PV decreases with increasing the pressure and passes through minimum and then start increasing. इसका मतलब क्या है
कि पीवी का जो प्रोडक्ट है वो पहले पहले डिक्रीज होता है जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है एंड मिनिमम होता जाता है. सो दिस इज़ अ मिनिमम पॉइंट, दिस इज़ अ मिनिमम पॉइंट एंड देन इट विल इंक्रीज. सो एट सम प्रेशर इट विल क्रॉस द एक्सपेक्टेड पीवी वैल्यू एंड कंटिन्यूस. सो दिस टाइप ऑफ बिहेवियर इज एग्जिबिटेड बाय गैसेस लाइक नाइट्रोजन, मीथेन एंड CO2. सो ये क्यों बोल सकते हैं, अगर नाइट्रोजन और CH4 के अपर आप लोग ग्राफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऐसा दिखता है कि ये प्लॉट है जो वेरी होता है. अगर हाइड्रोजन और हेलियम का देखेंगे सो दैट इज़ अ स्ट्रेट लाइन. सो दिस इज अ थिंग व्हाट वी कैन से. सो उसका व्हाट वी कैन प्रेडिक्ट दैट हाइड्रोजन एंड हेलियम आर लेस कॉम्प्रेसिबल, उसको हम लोग ज़्यादा कॉम्प्रेस कर नहीं सकते. वाइल नाइट्रोजन एंड CH4 इज मोर कॉम्प्रेसिबल, उसको हम लोग ज़्यादा कॉम्प्रेस कर सकते हैं बिकॉज दे शो द डेविएशन मोर. सो दिस इज अ थिंग व्हाट वी कैन सी. ये जो कंसेप्ट है मोर कॉम्प्रेसिबल लेस कॉम्प्रेसिबल, ये आप लोगों को भी पता है कि गैसेस कैन बी कॉम्प्रेस्ड. सो दिस इज अ थिंग व्हाट वी कैन से. तो रिमेंबर नाइट्रोजन एंड CH4, दिस आर द टू गैसेस विच आर मोर कॉम्प्रेसिबल एज कम्पेयर टू द हाइड्रोजन एंड हेलियम. सो दिस थिंग वी हैव टू रिमेंबर. देन दिस थिंग दिस एक्सेप्शनल बिहेवियर्स, ये जो एक्सेप्शनल बिहेवियर्स जो दिखाया है हाइड्रोजन हेलियम CH4 एंड अमोनिया. सो वी शो दैट द कंटिन्यूस इंक्रीज इन द पीवी वैल्यू विल स्टार्ट ड्यू टू द लेस कॉम्प्रेसिबिलिटी ऑफ द गैस दैन द आइडियल गैस. सो वी कैन इजिली से दैट दिस गैसेस आर नॉट फॉलोइंग द आइडियल गैस लॉ. सो दिस इज द थिंग वॉट वी हैव टू रिमेंबर दैट विच गैस इज पर्टिकुलरली मोर कॉम्प्रेसिबल एंड लेस कॉम्प्रेसिबल. देन हम लोग अभी देखेंगे कि हमको ये पता चला है कि हायर प्रेशर और लोअर टेम्परेचर पे गैसेस लॉ ओबे नहीं होते, इट हैज़ बीन ऑब्जर्व. सो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर हम लोग देखेंगे कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट रहता है आइडियल बिहेवियर पे. सो दिस इज अगेन ग्राफ ऑफ PV वर्सेस P एंड वी कैन अगेन सी दिस इज अ डॉटेड लाइन विच शो दैट दिस इज आइडियल गैस ओबेइंग आइडियल गैस. वाइल देर आर फोर टेम्परेचर T1, T2, T3, T4. यहाँ पे T1 जो टेम्परेचर है वो सबसे ज़्यादा है, T4 सबसे कम है. सो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि T4 टेम्परेचर एकदम स्ट्रेट लाइन, T4 का टेम्परेचर जो है लोअर है. सो लोअर टेम्परेचर पे हम लोग बोल सकते हैं कि देर इज अ लेस डीप इन द कर्व. कर्व जो है ये दिस इज अ कॉल्ड एज अ डीप इन द कर्व. ये ज़्यादा ज़्यादा मतलब ये क्या है, जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है वैसे वैसे PV की वैल्यू कम हो जाता है. राइदर व्हाट इज आइडियल गैस लॉ, व्हाट इज बॉयल्स लॉ, PV वैल्यू कॉन्स्टेंट होनी चाहिए मगर ये कम कम होती जाती है. सो दिस इज अ थिंग व्हाट वी हैव टू रिमेंबर दैट द टेम्परेचर हैज अ लॉट ऑफ इम्पैक्ट ऑन द behavior of the gases and it has been observed that as you increase the temperature they you will find that there is a maximum deviation takes place lower temperature pe. Lower temperature pe, I will repeat, lower temperature pe there is a less deviation. So this is the thing what we have to remember, the temperature T4 yaha pe hum log dekhenge ki temperature T4 jo hai. सो कर्व अपीयर्स टू बी ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल, मतलब सिक्वेंशियली ग्रो होता है, देर इज नो लोअर कर्व और अपर कर्व. सो इट विल ग्रो वेरी ग्रेजुअली विथ इंक्रीजिंग द प्रेशर वैल्यू. सो दिस पर्टिकुलर हॉरिजॉन्टल लाइन विथ ऑल रेंजेस ऑफ प्रेशर. सो बॉयल्स लॉ इज ओबेड विद इन द रेंज ऑफ प्रेशर T4K. सो दिस टेम्परेचर इज कॉल्ड एज अ बॉयल टेम्परेचर, जहाँ पे हम लोगों को सिक्वेंशियली दिखता है कि अप्रिशिएबल रेंज ग्रेजुअली इंक्रीज होता है, वो टेम्परेचर को हम लोग बॉयल्स लॉ बॉयल्स टेम्परेचर कह सकते हैं. सो T4K विच इज बींग कॉल्ड एज अ बॉयल टेम्परेचर. देन डेविएशन फ्रॉम चार्ल्स लॉ. चार्ल्स लॉ क्या है, स्टेटमेंट कि वॉल्यूम जो है इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, बराबर ना, वॉल्यूम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द टेम्परेचर. Then it has also been observed that from experimental data that lower pressure पे ये हो जाता है.
सो गैसेज विच आर मोर इजिली लिक्विफाइबल शो लार्जर डेविएशन. चार्ल्स लॉ में भी डेविएशन दिखता है. देन डेविएशन फ्रॉम एवोगैड्रोस लॉ. एवोगैड्रोस लॉ क्या बताता है कि वॉल्यूम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द क्वांटिटी स्मॉल एन विच इज नथिंग बट द अमाउंट ऑफ गैस मॉलिक्यूल प्रेजेंट. ओके, हम लोग बोलते हैं कि वन मोल गैस है तो वो कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा. वन मोल अगर गैस है सो दैट शुड ऑक्यूपाई 22.4 डेसीमीटर क्यूब एट नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर. सो दिस इज अ क्वांटिटी विच वी ऑलरेडी नो 22.4 इतने क्वांटिटी हो देखनी चाहिए. बट देर ऑल्सो फाउंड दैट डेविएशन फ्रॉम द आइडियल बिहेवियर. ये वैल्यू चेंज क्यों होती है बिकॉज द गैसेस कैन बी इजिली लिक्विफाइबल. गैसेस कैन बी इजिली लिक्विफाइबल मतलब क्या है? आपको पता रहेगा कि देर आर सम गैसेस विच ऑल्सो प्रेजेंट इन द गैसेस फॉर्म एंड दे ऑल्सो प्रेजेंट इन द लिक्विड फॉर्म. अगर हम लोग देखेंगे एग्जाम्पल पर अमोनिया है, देन नाइट्रोजन है, देन वी कैन ऑल्सो सी कार्बन डाइऑक्साइड. ऑल्सो कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड फॉर्म में भी रहता है. ड्राइस जो इसका एग्जाम्पल है, लिक्विड नाइट्रोजन. लिक्विड नाइट्रोजन इन द गैसेस फॉर्म ऑल्सो देयर, इन द लिक्विड फॉर्म ऑल्सो देयर. सो दिस इज अ थिंग. सो गैसेस आर इजिली लिक्विफाइबल. इफ यू इंक्रीज द प्रेशर दे कैन बी इवन लिक्विफाइड ऑल्सो. सो यहाँ पे आपको दिखेगा कि दिस इज आइडियल वैल्यू विच इज ऑलरेडी वी नो दैट हाइड्रोजन इज आइडियल गैस. यहाँ पे अगर आप वैल्यू देखेंगे सो दे द वैल्यू इज डिक्रीजिंग. ओके, मीन्स वी कैन सी दिस इज नॉट ओबेइंग द आइडियल गैस लॉ. 22.4 ये जो वैल्यू है वो नहीं फाउंड आउट होती. सो दिस इज ड्यू टू द थिंग द गैसेस आर लिक्विफाइबल. सो दिस इज अमोनिया इज नॉट फॉलोइंग एवोगैड्रोस लॉ. कार्बन डाइऑक्साइड ऑल्सो ऑक्सीजन. सो दिस गैसेज आर मोर लिक्विफाइबल. ऑलरेडी आई एक्सप्लेन नाइट्रोजन ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड अमोनिया. Why there is a deviation? Already we have seen that because if we see the kinetic theory of gases, kinetic theory of gases में क्या बताया गया है कि gases are having negligible as compared to the container. जो gases molecule का जो volume है that is being negligible. And volume is one of the very important concept. Then next one is intermolecular forces of attraction. So these intermolecular forces of attraction is also one of the very important factor which also affect on the गैस सिस्टम. देन वॉल्यूम अजम्पशंस. यहाँ पे जो वॉल्यूम अजम्पशंस किया जाता है दैट इज ऑल्सो बिकॉज एज वी नो दैट गैसेस मॉलिक्यूल्स अगर कोई कंटेनर में लेते हैं हम लोग तो हम लोग बोलते हैं कि दैट गैस ऑक्यूपाइज ऑल द वॉल्यूम विच इज प्रेजेंट इन द कंटेनर. बट दिस इज नॉट अ केस. बट एक्चुअल वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय द गैस मॉलिक्यूल इज वेरी स्मॉल एज कम्पेयर टू द ओवरऑल वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर. कंटेनर का जो वॉल्यूम है वो बहुत बड़ा रहता है मगर एक्चुअल वॉल्यूम जो गैस मॉलिक्यूल यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं वो बहुत कम कर रहता है. सो द वॉल्यूम अवेलेबल फॉर द गैसेस इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ कंटेनर माइनस वॉल्यूम ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स. सो दिस इज द थिंग व्हाट वी कैन कैलकुलेट द वॉल्यूम. देन द नेक्स्ट फैक्टर इज इंटरमोलिकुलर फोर्सेस. एज वी नो दैट काइनेटिक थ्योरी अजम दैट द इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन मॉलिक्यूल्स में निग्लिजिबल रहते हैं and they are being weakened. But as these molecules of the gases possess sufficient energy, they will always overcome these intermolecular forces and presence may not be felt. So combining two cases, one can conclude that the gases will tend to behave ideally at lower pressure and higher temperature, and deviation is expected because higher the pressure and lower the temperature, you will observe that there is a चेंज इन द वॉल्यूम. मतलब इसका क्या है कि जो गैस मॉलिक्यूल्स आइडियल गैसेस है जो आइडियल बिहेवियर दिखाते हैं उनके लिए हम लोग कौन सा टर्म यूज करेंगे. डेरिवेशन पी वी इज इक्वल टू एनआरटी. मगर जो गैस मॉलिक्यूल्स वो आइडियल बिहेवियर नहीं दिखाते या फिर जो रियल गैसेस है उनके लिए हम लोग डेरिवेशन चेंज करना पड़ेगा. जो पी वी इज इक्वल टू एनआरटी दिस इक्वेशन नीड टू बी मॉडिफाइड बाय कंसिडरिंग देयर करेक्शन इन द वॉल्यूम एंड बाय कंसिडरिंग देयर इंटरमोलिकुलर फोर्सेस. सो इंटरमोलिकुलर फोर्सेज दिस पर्टिकुलर टर्म विच इज डायरेक्टली रिलेटेड विद द प्रेशर.
So there need to be correction in the volume also, and there need to be correction in the pressure also. These two terms need to be corrected. So remember, जो आइडल गैस इक्वेशन है उनको करेक्ट करना जरूरी है इन द फॉर्म ऑफ करेक्शन इन द वॉल्यूम एंड करेक्शन इन द पंप. सो दिस पर्टिकुलर पार्ट वी विल सी इन द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज बीइंग वैन डर वाल्स इक्वेशन. सो लेट्स गो थ्रू दिस पर्टिकुलर पार्ट विच इज डेविएशन फ्रॉम द आइडल बिहेवियर. वी विल सी इन द नेक्स्ट पार्ट विथ वैन डर वाल्स इक्वेशन. थैंक यू वेरी मच.